बॉम्बे हाईकोर्ट ने एक बड़ा फैसला सुनाया है। अब किसी भी सेलिब्रिटी की आवाज़ को एआई से बिना परमिशन क्लोन करना या बदलना इल्लीगल माना जाएगा। कोर्ट ने कहा कि सेलिब्रिटी वॉइस उनकी पर्सनल आइडेंटिटी का हिस्सा होती है और बिना उनकी इजाज़त एआई टूल से उनकी आवाज़ का इस्तेमाल करना उनके पर्सनल राइट्स का सीधा सीधा उल्लंघन है। ये केस तब सामने आया जब सिंगर आशा भोसले की आवाज़ को उनकी परमिशन के बिना एआई में रिक्रिएट किया गया। कोर्ट ने इस पर सख्त रूप से निगरानी दिखाते हुए कंपनीज और क्रिएटर्स को साफ चेतावनी दी है। इस फैसले के बाद एआई इंडस्ट्रीज और कंटेंट क्रिएटर्स को स्ट्रिक्ट गाइडलाइंस फॉलो करनी होंगी, वरना कानूनी कार्रवाई से बचना मुश्किल होगा। बॉम्बे हाई कोर्ट ने ये करार किया कि सेलिब्रिटी वॉइस क्लोनिंग पर एक इम्पोर्टेंट माइलस्टोन माना जा रहा है। ब्यूरो रिपोर्ट, DC न्यूज़ इंडिया, मुंबई।